तीसरे दिन लंगड़ा रोग से बचाने के लिए ये सेप्ट्रान DS दवाई जो है, जिसमें ट्रिमेथोप्रिन और सल्फामेथाक्साजोल होता है, तो ये जो है ये दवाई जो है हमें पीस के पिलानी होती है। सुबह को ये दवाई देनी है आपको, और शाम को जो है आपको न्यूरोबिन फोर्ट, आप देख सकते हैं ये मिनरल के लिए होती है, ये मिनरल टैबलेट। इसके अंदर B कॉम्प्लेक्स, विटामिन B और B12 होते हैं। ये मैरेक्स कंपनी की आती है, या कोई भी कंपनी की आती है। न्यूरोबिन जो आप ह्यूमन के लिए भी वही दवाई हैं जो ह्यूमन के लिए यूज होती हैं, आदमी भी खाता है इन्हें। तो मल्टीविटामिन है एक तरह से। ये शाम को देनी है और ये आपकी देनी है अब। तो ये टैबलेट जो है 60 लीटर पानी में 15 गोली, यानी 15 टैबलेट DS की इसमें देनी है। अब इस तरीके से हम निकाल के डालेंगे तो ये तोड़नी पड़ेंगी, या शायद खुले ना खुले, तो इसलिए हम आपको युक्ति बताते हैं। इसको ऐसे जो है रख के, उल्टी रख के, इसको उल्टी रखने के बाद इस पे इस तरह से थोड़ा हथौड़ी से प्रेशर कर देंगे, तो इसका चूरा जो इसके अंदर हो जाएगा, और ये सीधी खोल के हम इसको डाल सकते हैं। अब आपको दिखाएंगे। अब ये जो है चूरा हो गया इसका। ये गोली सीधी उठा के हम ऐसे खोलेंगे तो देख सकते हैं आप, चूरा निकलेगा सीधा। तो ये एक ट्रिक है जो आसानी से इसको घोलने में मदद करेगी। बाहर घोलेंगे तो थोड़ा खराब जाएगी, वो इधर उधर गिरेगी, तो ये आपको उपाय करना है। बच्चे जो हैं आपके जब शुरू में आते हैं तो लंगड़े होकर मरने लगते हैं, तो उसके लिए ये उपाय करते हैं। ये सेप्ट्रान है, इसका काम क्या होता है, घाव को भरने का होता है। कोई छोटी मोटी कहीं चोट लगी हुई है, या पंजे में कोई किस तरह की दिक्कत है, वो कोई पस वगैरह पड़ गया है, खरोच वगैरह चोट लग गई है, तो उसके घाव को ये अच्छी तरह से भर देगा। अब इसके अंदर पानी मिला के 60 लीटर पानी में ये मिला के हम इसके बर्तनों में परोस देंगे। अब इसके अंदर ये पानी मिलाएंगे जो दवाई थी, तो घुल जाएगी थोड़ी सी। तो ये सेप्ट्रान की गोली हमने DS की गोली मिला ली है। वो मिलाने के बाद जैसे बताया था मैंने आपको, 15 टैबलेट 60 लीटर पानी के अंदर मिलानी है आपको। तो ये बाल्टी, एक बाल्टी थोड़ी खाली रखेंगे मिक्स करने के लिए, ये इसके अंदर मिला देंगे। ये इसके अंदर थोड़ी दवाई बची है, ये हिला के फिर डाल देंगे। और अब ये पानी मिक्स कर लेंगे और बर्तनों में डाल देंगे।